हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑनलाइन स्टडी लैब। बिहार विधानसभा में जो है फिर से एक वैकेंसी आई है। इसका न्यूज़ और नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। एक तो वीडियो मैंने पहले अपलोड किया था जिसका एडवर्टाइजमेंट मैंने आप लोगों को पढ़ के बता दिया था, और कब से ये जो 9 अक्टूबर से जो अप्लाई स्टार्ट हो गया था वो अप्लाई चल रही है। और एक सेकेंड वैकेंसी आई है तो जिसके बारे में मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। यहाँ पे एक सेकेंड वैकेंसी आई है तो उसके बारे में मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। एक सेकेंड वैकेंसी आई है जो स्टेनोग्राफ़र और रिपोर्टर, पर्सनल असिस्टेंट और स्टेनोग्राफ़र, इसकी जो वैकेंसी आई है तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूँ। इसका भी फॉर्म आज से स्टार्ट हो गया, 16 अक्टूबर से स्टार्ट हो गया। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूँ। सिंपली आप लोगों को बिहार विधानसभा परिषद के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है और वहाँ पर आप लोग को जो है ये एडवर्टाइजमेंट पर जाना है। क्लिक करके एडवर्टाइजमेंट में जाने के बाद रिक्वायरमेंट में जाना है, और रिक्वायरमेंट में जो आप लोग का सारे नोटिफिकेशन दिया मिल जाएगा। और वहाँ पर से अगर आप नहीं भी हो तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग को जो डिस्क्रिप्टिव में ये लिंक दे दूँगा, वहाँ से इसका सारा रिपोर्ट पढ़ सकते हैं। तो अभी देख लेते हैं मैं इसके बारे में क्या नोटिफिकेशन है। ये देख लीजिए, स्टार्टिंग डेट है इसका 16 अक्टूबर 2018 से 8 नवंबर 2018 5 PM तक है इसका जो भरने का तिथि है। और इसका जो है मैं एडवर्टाइजमेंट को देख लेता हूँ अभी डाउनलोड करके। तो ये मैंने पहले से डाउनलोड कर लिया तो इसको मैं खोल के देख लेता हूँ। चलिए यहाँ पे देख लीजिए, ये सारा दिया हुआ है। बिहार विधानसभा सचिवालय पटना के द्वारा जो है बिहार विधानसभा सचिवालय में जो है वर्णित पदों में रिक्तियाँ सीधी भर्ती हेतु आयोजित होने वाली प्रारंभिक परीक्षा सुयोग्य ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। ये जो है प्रतिवेचक जो है 7वां वेतन इसका जो इतना हो जाएगा, मतलब ये सैलरी के जो है यहाँ पे दिया हुआ 7वां वेतन के आधार पे जो है ये सारे दिया हुआ है। 7वां वेतन में जो है यहाँ पे 1,67,800 प्लस मिल सकते हैं। इसमें सारे चीज़ के सैलरी के बारे में दिया हुआ है। तो आप लोग जो है इसको देख लीजिएगा नोटिफिकेशन डाउनलोड करके। ये देख लीजिए, ऑनलाइन भरने का तिथि यहाँ पे दिया हुआ 16 अक्टूबर 2018 से 8 नवंबर 2018 तक इसका विवरणी है। आप लोग इसको देख सकते हैं। यहाँ पे दिया उपयुक्त पदों के लिए आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा कार्यक्रम के सूचकांक में जो है प्रकाशित बिहार विधानसभा के वेबसाइट पर ही किया जाएगा। यानी कि इसी वेबसाइट पर जो है आप लोग को जो भी इसके बारे में न्यूज़ और नोटिफिकेशन आएगा तो इसी वेबसाइट पे आप लोग को मिलेगा। यहाँ पे देख लिए प्रतिवेदक के बारे में जो यहाँ पे दिया है कि जनरल कैटेगरी के लिए 11 पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए 4 पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे एक भी पोस्ट नहीं, कोई भी पोस्ट नहीं है। ना निजी सहायक का है, ना असूलिपिक का है, किसी का नहीं है। यहाँ पे अत्यंत पिछड़ा के लिए 4 पोस्ट हैं और इन सारे के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। आप लोग देख लीजिए, निजी सहायक के लिए भी जनरल कैटेगरी का 4 सीट है, पिछड़े वर्ग के लिए 1 सीट है और पिछड़े वर्ग की महिला के लिए 1 भी सीट नहीं है। और यहाँ पे अनुसूचित जनजाति के लिए 1 भी नहीं, अनुसूचित जाति के लिए 1 पोस्ट है। और भी आसूलिपिक का जो है 13 पोस्ट है जनरल कैटेगरी में। अनुसूचित जनजाति में 4 पोस्ट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग में भी 4 पोस्ट है, पिछड़ा वर्ग में 3 पोस्ट है, पिछड़े वर्ग की महिला के लिए भी 1 पोस्ट है। तो ये सारे मिल करके ये सारे जो है लगभग में 50 के लगभग में पोस्ट है। यहाँ पे 36 शैक्षिक योग्यता के बारे में यहाँ पे दिया। आवेदन ऑनलाइन भरने की अंतिम तिथि अभ्यर्थी पदावार इसमें दिया हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए, ये सारे दिया हुआ है, आप इसमें देख सकते हैं शैक्षिक योग्यता के बारे में। यहाँ पे दिया प्रतिवेदक के लिए कि केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक या समकक्ष की उपाधि, साथ ही हिंदी आशुलिपिक में 150 शब्द प्रति मिनट की आशुलिपिक गति अनिवार्य है। यानी कि आप लोग को टाइपिंग जो है 150 प्रति मिनट, इसमें प्रतिवेदक में जो है 150 प्रति मिनट टाइपिंग आपको चाहिए और स्नातक चाहिए, तो ये ग्रेजुएशन लेवल का है। और इसमें जो है 150 शब्द प्रति मिनट आशुलिपिक होना चाहिए एवं अंग्रेजी टंकन जो है 35 पर मिनट होना चाहिए। हिंदी में जो है 150 और अंग्रेजी में 35 मिनट की गति होनी चाहिए आप लोगों को। फिर नेक्स्ट है यहाँ पे निजी सहायक। निजी सहायक में भी जो है केंद्र सरकार द्वारा मान्यता से यहाँ पे ग्रेजुएशन डिग्री होना चाहिए समकक्ष, और हिंदी अनुपादक में 100 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए। फिर निजी सहायक के लिए जो 100 प्रति मिनट आशुलिपिक गति होना चाहिए हिंदी में, और अंग्रेजी में 30 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। फिर उसी तरह आशुलिपिक में भी है यहाँ पे 80 शब्द प्रति मिनट, और ये अंग्रेजी के लिए 30 वर्ड पर मिनट यहाँ पे होना चाहिए, ये भी ग्रेजुएशन लेवल पे। तो इसके बारे में यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा। और ये सारे आरक्षण के बारे में जो मैं पिछले वीडियो में बताया था उसमें जो है उसी तरह से यहाँ पे जो है
राज्य आरक्षण जो जैसा मिल रहा है बिहार में, उसी तरह का आरक्षण इसमें भी मिलेगा। तो इसके बारे में यहाँ पे उम्र सीमा के बारे में थोड़ा देख लीजिए कि उम्र सीमा क्या है। तो 21 वर्ष हो जाएगी। 21 वर्ष न्यूनतम है और अधिकतम जो है 37 वर्ष है, और अधिकतम जो है 30 वर्ष है, शायद अधिकतम 30 वर्ष है। और अधिकतम आयु यहाँ पे अनारक्षित के लिए जो है 37 वर्ष है, और आरक्षित के लिए बढ़ जाएगी। जैसे 5 वर्ष अथी SC ST कैटेगरी का मिलता है, 3 वर्ष OBC कैटेगरी का मिलता है, तो इस तरह से जो है बढ़ जाएगा। अनारक्षित यहाँ पे 37 वर्ष है, यहाँ पे दिया है। और ये काउंटिंग किया जाएगा 1/8/2018, यानी 1/8/2018 से जो है ये इसका जो है डेट काउंटिंग की जाएगी। तो इतना है। यहाँ पे परीक्षा पद्धति के बारे में आप देख लीजिए। तो यहाँ पे एग्ज़ाम नहीं है, यहाँ पे जो है आपको टाइपिंग टेस्ट ही सीधे है यहाँ पे। तो उपयुक्त सभी पदों के लिए जो है सर्वप्रथम आशुलिक हिंदी की परीक्षा ली जाएगी, जिसमें निर्धारण मापदंड के अनुसार सफल अभ्यर्थी में से हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन जाँच परीक्षा के लिए जाएगी। यहाँ पर यही परीक्षा है आप लोग के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट, यही परीक्षा है। तो इसमें कंपटीशन थोड़ा कम होगा, क्योंकि ये सभी को नहीं आता है ये इतना स्पीड में हिंदी टाइपिंग। तो जिस लोगों को जो है टाइपिंग टेस्ट अच्छा है, तो वो लोग आप लोग इसमें ज़रूर भरें, क्योंकि यहाँ पे आप लोग का जॉब रखा हुआ। थोड़ी बहुत तो कंपटीशन सब में होगी, लेकिन उतना नहीं होगी। आप लोग जो है इस पर ध्यान दीजिएगा, तो ये इतना आप लोग कर सकते हैं जिसको आता है। जिसको नहीं आ रहा है वो तो नहीं सीख सकते हैं 2 से 3 महीने में, लेकिन जिसको आता है वो अपना स्पीड गेन कर सकता है। तो यहाँ पे दिया आशुलिक के लिए भी यहीं पर यही बात है कि आशुलिपिक हिंदी की परीक्षा 5 मिनट में जो है 150 शब्द प्रति मिनट के हिसाब से 750 शब्द की होगी, यानी 5 मिनट ही आपको टाइपिंग करना है, और 5 मिनट में जो है 750 टाइप करना है आशुलिपिक में। और 70 मिनट में जो है समय अनुमान यहाँ पे लिया हुआ है कि हस्तलिखित अनुवाद हेतु 70 मिनट समय अनुमान्य है। यानी हस्तलिपिक जो मतलब हस्तलिखित भी आप लोग का टेस्ट लिया जाएगा, तो वो इसमें भी टाइपिंग ही लिया जाएगा। आप लोग राइटिंग में टेस्ट होगा तो ऐसा भी होगा। और नियमानुसार 10% छूट अनुमान्य है, यानी नियम अनुसार जो है आप लोगों को 10% जो है छूट होगा, यानी 10% आप वर्ड गलती हो सकता है, तो ऐसा हो सकता है। लेकिन वर्ड पूरा लिखाएगा, 10% में त्रुटि मान्य है उस स्पीड में, या 10% कम भी हो सकता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है हिंदी एवं अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा, यहाँ पे जो है 35 वर्ड, ये सारे सबको इसी तरह में है। तो आप लोग इस एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्टिव के नीचे जो है आपको इसका लिंक दे दूँगा, तो इस तरह से जो है आप लोग भर दीजिएगा। यहाँ पे दिया मेगा सूची उपयुक्त तीनों कोटि के पदों के लिए आशुलिपिक हिंदी साहित्य हस्तलिखित अनुवाद के शब्दों की शुद्धता के आधार पर जो है अभ्यर्थी को टंकन जांच परीक्षा ली जाएगी, और टंकन जांच परीक्षा के आधार पर ही अभ्यर्थी को आशुलिपिक हिंदी संस्थालित अनुवादों में जो है शुद्धता आधार पर ही मेगा सूची तैयार की जाएगी। जितना मतलब 10% की त्रुटि मतलब ये बोल रहा है, तो उसी के हिसाब से जो है शुद्धता पर जो है मेगा सूची तैयार करेगा, यानी मेरिट लिस्ट, और उसमें जो है आप लोग को सिलेक्शन करेगा। यहाँ पे दिया हुआ है कि अनारक्षित महिला एवं 40% या उससे अधिक दिव्यांग अभ्यर्थी के लिए जो 100 रुपया है, और बिहार कोटि अन्य कोटि अभ्यर्थियों के लिए जैसे जनरल कैटेगरी और बिहार अन्य कोटि स्टेट का जो है उसके लिए जो है 400 फीस है। तो इस तरह से आप लोग जो भी इसमें इच्छुक है वो भर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डेट बता ही दिया आवेदन के लिए। तो ये सारे चीज़ें, अब अभी भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वैसे भी ये PDF का लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्टिव में मिल जाएगा। तो थैंक्स फॉर वाचिंग। जो भी इसमें दिक्कत हो आप लोग जो है इसको दे सकते हैं सुझाव। जो भी इसका न्यूज़ और नोटिफिकेशन आएगा तो इसी में आप लोगों को लेके वीडियो आता हूँ। तो तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।